नमस्कार मित्रों, मैं अर्पण मदान अनंत एंटरप्राइजेज से। मेरी पिछली वीडियो में हमने बात की कि खर्राटों से वज़न क्यों बढ़ता है। अब इसके कारण पे चर्चा करते हैं। खर्राटों से वज़न इसलिए बढ़ता है कि खर्राटे आने से गले की श्वास की नली का साइज़ कम हो जाता है, जिसके कारण ऑक्सीजनेशन डिस्टर्ब होता है और उसके कारण भूख की क्रेविंग, ज़्यादा खाना खाने की क्रेविंग मरीज की बढ़ जाती है। जिसके कारण क्या होता है, पाचन में असंतुलन होगा और दो हार्मोन होते हैं, ग्रेलिन और लेप्टिन, जो हमारी भूख को शांत करने में कंट्रोल करते हैं। इन दो हार्मोन का लेवल डिस्टर्ब हो जाता है खर्राटों की वजह से, जिसके कारण भूख ज़्यादा लगती है। तो अब आपको समझ में आया होगा कि खर्राटे आने से वजन क्यों बढ़ता है। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट पे। नमस्कार।